जैसे गांव में 8 साल का आरव अपनी माँ के साथ रहता था। आरव बहुत शांत स्वभाव का था। उसके पिता शहर में नौकरी करते थे और साल में बस एक दो बार ही घर आ पाते थे। घर में सब कुछ था, लेकिन आरव के पास एक चीज की कमी थी, किसी अपने की। हर शाम वह अपने घर के पीछे वाले बगीचे में जाकर पेड़ के नीचे बैठ जाता। कभी मिट्टी में रेखाएं बनाता तो कभी आसमान को देखता रहता। एक दिन अचानक उसे झाड़ियों के पास हल्की सी आवाज सुनाई दी। छी, छी। वह दौड़कर वहां गया। एक छोटा सा पक्षी जमीन पर गिरा हुआ था। उसका एक पंख घायल था और वह डर के मारे कांप रहा था। आरव धीरे से उसके पास बैठा और बोला, डरो मत, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा। उसने बहुत प्यार से उसे अपनी हथेलियों में उठाया और घर ले आया। माँ ने पहले मना किया, बेटा, इसे वापस बाहर छोड़ दो। लेकिन आरव की भीगी आंखें देखकर माँ मान गई। आरव ने उस पक्षी का नाम रखा, चिन्नू। अब आरव का पूरा दिन चिन्नू के साथ बीतने लगा। वह उसे दाना खिलाता, पानी पिलाता, उसके पंख पर दवाई लगाता। स्कूल से आते ही सबसे पहले चिन्नू को ढूंढता। धीरे धीरे चिन्नू भी आरव से घुल मिल गया। जब भी आरव उदास होता, चिन्नू उसकी उंगली पर बैठकर छीं छीं करता, जैसे कह रहा हो, मैं हूं ना। दिन गुजरते गए। चिन्नू का पंख अब ठीक होने लगा था। वह कमरे में छोटी छोटी उड़ान भरने लगा था। एक सुबह आरव ने देखा, चिन्नू खिड़की के पास बैठा बाहर खुले आसमान को देख रहा था। उसकी आंखों में जैसे उड़ने की चाह थी। आरव का दिल भर आया। वह समझ गया था, अब उसे अपने दोस्त को आजाद करना होगा। कांपते हाथों से उसने खिड़की खोली और मुस्कुराकर कहा, चिन्नू, अब तुम उड़ सकते हो, तुम आजाद हो। कुछ पल के लिए चिन्नू वहीं बैठा रहा। फिर उसने एक बार आरव की तरफ देखा और खुले आसमान में उड़ गया। आरव की आंखों से आंसू बह निकले, लेकिन ये आंसू दुख के नहीं थे। ये आंसू सच्चे प्यार के थे, क्योंकि उसने उस दिन सीखा था, सच्चा प्यार किसी को बांधता नहीं, बल्कि उसे आजाद करता है। अगली सुबह जब आरव बगीचे में बैठा था, तभी एक छोटा सा पक्षी उसकी छत पर आकर बैठा। वही मधुर छीं छीं की आवाज। आरव मुस्कुरा उठा। शायद चिन्नू उसे बताने आया था, दोस्ती दूरियों से नहीं टूटती। और उस दिन के बाद आरव कभी अकेला महसूस नहीं करता था। अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि ऐसी और प्रेरणादायक कहानियां आप तक पहुंचती रहें। थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।